इसके क्लच के टापे के बोल्ट खोल दिए मैंने। मैं आपको दिखा देता हूँ क्लच प्लेटें। हमारी गाड़ी लोड नहीं ले रही थी, तो गाइस मैंने इसका क्लच का कवर खोल दिया है। बड़े ध्यान से, बड़े आसानी से, बड़ी दिक्कत के साथ खुल रहा है कवर। ये बहुत दिक्कत दे रहा है ब्रेक पैडल। तो गाइस मैंने इसका कवर खोल लिया है फ्रेंड्स। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो हमारा इंजन अंदर से काला हो चुका है क्लच प्लेटें फूकने की वजह से। और मैं एक नई जानकारी दे देता हूँ मैं आपको फ्रेंड्स। अगर आपकी गाड़ी की टाइमिंग चेन लूज हो जाती है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारी गाड़ी की टाइमिंग चेन होती है डिस्कवर की फ्रेंड्स। तो ये हमारी, ये देखो यहाँ से हमारी ये गाइडें टूट चुकी हैं, बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं फ्रेंड्स। तो इस वजह से टाइमिंग चेन हमारी आवाज़ करने शुरू कर देती है। और ये हमारी क्लच प्लेट होती है फ्रेंड्स इसके अंदर। और एक और नई जानकारी दे देता हूँ फ्रेंड्स मैं आपको। ये देखो इसमें यहाँ पे लॉक लगा रहता है, यहाँ पे पेंच नहीं होते फ्रेंड्स, इसके अंदर नट बोल्ट होते हैं जैसे इसकी तरह। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखा देता हूँ, ये लॉक निकालने होते हैं हमारे को, तब इसके अंदर नट होता है उल्टी चूड़ी का फ्रेंड्स। तो उल्टी चूड़ी का नट होता है तो हम उसको खोलते हैं, खोलने के बाद फिर हमारी ये क्लच प्लेटें खुलती हैं फ्रेंड्स। बड़ी आसानी से आप भी डाल सकते हो फ्रेंड्स क्लच प्लेटें। धन्यवाद हमारी वीडियो में बने रहने के लिए। ये देखो गाइस मैंने खोल दिया है लॉक निकाल के। तो गाइस यहाँ पे देखो चाबी लगाने के लिए बहुत स्पेस दी है। 24-27 की चाबी लग जाती है फ्रेंड्स, यहाँ 24 नंबर की। तो मैंने यहाँ नट खोल चुका हूँ। ये देखो क्लच प्लेटें आप भी डाल सकते हो बड़ी आसानी तरीके से फ्रेंड्स, इसमें कोई दिक्कत नहीं डालने में। और इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें फ्रेंड्स, ये काटर बोलते हैं इसको, क्लच प्लेटें डालते टाइम और निकालते टाइम भी ये ज़रूर लगानी होती है हमारे को। ये 10 नंबर के बोल्ट होते हैं फ्रेंड्स। तो ये 10 नंबर के बोल्ट सारे खोलने होते हैं। देखो मैंने खोल लिए। ये नट उल्टा खुलता है फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो उल्टी चूड़ी होती है इसके अंदर, खुल रहा है उल्टी चूड़ी में, ये खुल चुका है। इसके अंदर लाइनिंग होती है, इससे आप पहचान कर सकते हो उल्टी चूड़ी का नट। और मैं देखो ये होती है इसकी क्लच प्लेटें। मैं आपको क्लच प्लेटें दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स। ये देखो हमारा हब सेंटर कट गया है, कितना ज़्यादा कट चुका है, बहुत ज़्यादा। ये हमारी क्लच प्लेटें ये फूक चुकी है फ्रेंड्स। बने रहिए हमारी वीडियो में। धन्यवाद।